सब्सक्राइब कीजिए बजीज पॉइंट चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि हमारी वीडियो आपके पास पहुंचती रहे सबसे पहले। और अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अकर अली और मैं आपको वेलकम करता हूं बजीज पॉइंट में। और साथ में उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने बजीज का बहुत अच्छी तरह ख्याल रख रहे होंगे। सो दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो एक भाई ने कमेंट किया था कि हाउ टू परचेज हेल्दी भजी और रेड आई। ठीक है, सो इस टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे। इसका मतलब ये है हमें हेल्दी भजी कैसे परचेज कर सकते हैं, हमें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए कि हमें पता चल जाए कि ये भजी हेल्दी है। ठीक है, सबसे पहले आप जब भी जाएं मार्केट में कोई भी भजी का पेयर परचेज़ करने, तो आप उसकी जो है हेल्थ चेक करें कि वो हेल्थ उसकी अच्छी हो। उसके जो है टांगों वगैरह में हाथ लगा कर देखें कि उसको जो है बुखार वगैरह तो नहीं है। और दूसरा ये उसकी वेंट देखें, उसकी वेंट क्लियर होनी चाहिए। अगर उसकी वेंट गीली होगी तो क्या होगा, उसको मोशन लगे होंगे, सो वो आप नहीं लें। अगर कोई भजी सुस्त बैठा है, उसकी मूवमेंट जो है बिल्कुल कम है, वो भी आप नहीं लें। और दूसरा ये कि जो भी पेयर है उसके जो है पर पूरे होने चाहिए, उसके फुल बॉडी पर होने चाहिए। ठीक है, उसको जो है फ्रेंच मोल की डिजीज़ ना हो। अगर जो है उसके पर नहीं होंगे, उसके सर पे या पर नहीं होंगे, या उसके जो है फेदर्स पर नहीं होंगे, तो क्या होगा, उसको फ्रेंच मोल की डिजीज़ होगी। तो ऐसे भजी का पेयर आप नहीं लें आपने जो है। और दूसरा ये कि उसका साइज़ भी आप चेक करें, वो साइज़ में अच्छा होना चाहिए। छोटे साइज़ का जो है अगर आप पेयर लेंगे तो उनके जब बच्चे भी निकलेंगे वो भी छोटे साइज़ के निकलेंगे, और छोटे साइज़ के बच्चे या बड़े उनकी प्राइस जो है बहुत कम होती है। और दूसरा ये कि आप उनकी टांगें भी चेक करें, उनकी टांगें जो है टेढ़ी नहीं होनी चाहिए, उनकी टांगें सीधी होनी चाहिए। स्प्लिट लेग उनकी नहीं होनी चाहिए। अगर स्प्लिट लेग होंगी तो उसको बैठने में, चलने फिरने में जो है प्रॉब्लम होगी। और वो अगर जो पेयर ब्रीड करेगा तो उनके जो बच्चे निकलेंगे वो भी ऐसे ही स्प्लिट लेग निकलेंगे। तो ये 4-5 बातें हैं, इनका आप ख्याल रखने। आप जब भी जाएं तो एक अच्छा पेयर लें, उसकी साइज़ अच्छी होनी चाहिए, उसके पर पूरे होने चाहिए, उसको बुखार वगैरह ना हो, उसकी वेंट जो है बिल्कुल क्लियर हो, उसको मोशन वगैरह नहीं लगे हों, सो साइज़ वगैरह उसका अच्छा हो। ठीक है, सो ये कुछ जो है बातें हैं, 4-5 बातें हैं, ये आप जो है अगर आपने जो है दिमाग में रख लेंगे तो इन बातों का ख्याल रखते हुए आप अच्छा सा पेयर ले सकते हैं मार्केट से। ठीक है, सो मार्केट से भी लें आप। अगर आपके करीबी कोई रिश्तेदार हैं या मोहल्ले में हैं तो बेहतर है कि आप उनसे लें। अगर आपके मोहल्ले में नहीं है तो आप बिला शक जाएं, मार्केट से ले सकते हैं। ठीक है, सो ये था मेरा आज का टॉपिक। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। सो दुआ में याद, फ़ी अमानिल्लाह।